हेलो गाइस, कम बैक टू आवर चैनल। तो आज मैंने नारुतो का हेड बैंड ऑर्डर करा है, तो देखते हैं क्या होता है। ये हम लोग की फर्स्ट वीडियो है और ये देखिए यहाँ पे कोबरा बॉयज़ वाले भी हैं। हम लोग कोबरा बॉयज़ के हैं, मेरा दूसरा चैनल है ये। आप लोग ने मुझे देखा नहीं होगा क्योंकि ये हम लोग की फर्स्ट वीडियो है। तो आज हम लोग अनबॉक्स करने वाले हैं, तो देखते हैं क्या होता है। तो गाइस ये है हम लोग का वो बॉक्स जिसके अंदर जो है नारुतो का हेड बैंड है। तो अब देखते हैं क्या होता है। ये देख सकते हैं पूरा डिब्बा है, तो उसकी अनबॉक्सिंग हो रही है गाइस। ये देख सकते हैं इस डिब्बे को अच्छे से। तो अब हम लोग अनबॉक्सिंग इससे करने वाले हैं। आप लोग को दिख नहीं रहा होगा, मैं दिखाता हूँ आप लोग को। ये देखिए गाइस, इससे हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इसकी। तो देख सकते हैं मैं कर रहा हूँ अनबॉक्सिंग इसकी। तो गाइस अभी कर रहा हूँ, थोड़ा फंस रहा है। उल्टा साइड से करो ना। अच्छा वो खुली है। तो गाइस डिब्बा खुल चुका है, यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे डिब्बा खुल चुका है, तो उसको खोल के बाद देखना है भाई। बहुत दिनों से मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। भाई और ये भाई। तो गाइस यहाँ पर गाइस ये हेडबैंड है। तो अब इसको खोल के देखते हैं कैसा है गाइस ये। और ये चाकू थोड़ा बंद, मतलब अभी बंद कर देते हैं क्योंकि अब उसका कोई काम नहीं होने वाला है। तो वैसे खोलते हैं इसको। बहुत मजा आने वाला है। वो भाई बहुत थोड़े लोग उल्टा लगाते हैं। तो हाँ गाइस, मैंने बहुत सारी वीडियो में देखा कुछ लोग उल्टा लगाए हुए थे इसको। तो भाई इसको पहनने का तरीका कुछ ऐसा है, ये देख सकते हैं। ये है नारुतो का हेडबैंड, ये लगा के देखने वाला हूँ मैं यहाँ पे। ओ भाई मुझे आ ही नहीं रहा है लगाना। लगा के आते हैं गाइस पहले, तब तक के लिए। मैं पहन चुका हूँ गाइस, तो ये देख सकते हैं मेरा हेडबैंड। तो गाइस वली से पूछते हैं मैं कैसा लग रहा हूँ। वली बताओ कैसा लग रहा हूँ। बहुत अच्छे लग रहे हो भाई। तो देख सकते हैं नारुतो की फर्स्ट कॉपी लग रहे हो। तो देख सकते हैं गाइस ये हेडबैंड आप भी ऑर्डर कर सकते हैं मीशो से। बहुत सस्ते में मिलेगा आप लोग को। और अभी आपको मैं ये ठीक से पूरा दिखाने वाला हूँ, तो अब देखिए। तो गाइस ये देख सकते हैं पूरा नारुतो हेडबैंड का लुक है। ये बहुत अच्छा लगा मुझे। और ये देखिए गाइस, ये नारुतो का हेडबैंड देख सकते हैं आप लोग। तो गाइस ये हेडबैंड देख रहे हैं। और ये देखिए मैंने मम्मा से कहा था, मम्मा मेरे लिए ये लेके आई हैं गाइस। ये देखिए नारुतो की टी शर्ट गाइस। और ये देखिए नारुतो सीधा वाली बना हुआ है, उल्टा वाली ये नारुतो का लोगो है। तो गाइस ये देख सकते हैं, ये पूरी ये सब है हमारे पास। और तो अब आगे देखते हैं क्या होता है। आज की वीडियो बस इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय।